class. It is not equally for all the communities, all the citizens of the country. You see, the 15th August of 1957, when we got the independence, you will be very shocked to know this data set, that the newspaper of that morning was reached only 4 to 5% of the population. 15 अगस्त 1947 का वो समाचार पत्र जिसमें ये खबर निकली थी कि देश आजाद हुआ है, वो 4 से 5% लोगों तक की ही पहुंच में था. सो जो आजादी की जो भावना है, the feeling of getting independence was not similar for everyone. इस देश में 80% population से भी ऊपर जनता ऐसी थी जो आजादी के बाद भी उसी गुलामी में रह रही थी या रहने को तैयार थी जिस गुलामी में वो अंग्रेजों के समय में या उससे पहले के समय में रहते चले आ रहे थे. सो वन ह्यूमन वैल्यू जिसकी हम अक्सर बात करते हैं, दैट इज काइंड ऑफ इक्वालिटी. सो दैट इक्वालिटी कैन बी अ सम काइंड ऑफ दैट इक्वालिटी कैन बी यूज सम काइंड ऑफ इन अ वेरी क्रूड सेंस. सो दिस इज अ क्रूड सेंस ऑफ इक्वालिटी शोइंग हियर. वी कैन प्रोवाइड द इक्वालिटी टू एवरीवन, बट इज इट यूजेबल, इज इट डूएबल, और इज इट justifiable for each and everyone in the society? So of course not. Every member of the society needs different kind of equity which enables him to do something better in his life. So that's why B.R. Ambedkar is always promoting the equity and inequity through democracy, which is the tool of socio-economic reform. But this equality and equity leads to the liberalization, means a kind of system which doesn't need any kind of, you see, privilege, which doesn't need any kind of, you know, hindrance to achieve any kind of goal for any individual. So that is the liberalization which we want to achieve through our democracy, through our constitution. But it's our irony that currently we are living in this situation. In 2024, when we are sitting here in this very beautiful auditorium, so still we are facing this kind of thing in our society. So let's talk about two different perspective of democracy. One is democracy, which is usually taught in our schools. I hope you also have studied that definition, which is the definition given by a very famous American president. Can you name that person? Yes, of course, Abraham Lincoln. What was the definition of that guy? Yes, please, I'm listening, it's kuch log theek bol rahe hain. Boli khade hoge, boli koi. Anyone? Yes, ma'am, please. Yes, बिल्कुल. So democracy, which means to the people, for the people, by the people, and it's really sounds very soothing. It's really sounds very mesmerizing, and sounds very tempting. But it's not. According to Dr. B.R. Ambedkar, it's not very tempting. For the people, by the people, to the people. Is it there is a possibility of achieving the socio-economic welfare for each and every class, for each and every domain of the society? So this thing, from reality to liberalization, this is the main target of Dr. B.R. Ambedkar, which he want to achieve through the constitution. Mostly Dr. B.R. Ambedkar and his views constrained and related to some kind of sets and some kind of special type of work ethics and work domain. You see, log unko sirf ek hi typecast karte hain ki unhone caste discrimination ke against ek bahut agitation aur kaam kiya, but it's not. Basically he was an economist, so he had played a very vital role in forming the structure of Reserve Bank of India, RBI.
he had played a very vital role to form the, you know, zameen bandobasti, the welfare of farmers. So it doesn't mean that he had worked in only caste based discrimination. His human values were related to the caste based discrimination, gender based discrimination, religion based discrimination, welfare of farmers, economic welfares, and every kind of, you see, the present structure which you have seen in the current scenario. Sir had told that mostly are from the audience, mostly students are from community medicine. If I'm not wrong, then I think community medicine is a part of the study where students studied about some kind of diseases which spread in the community and to solve the plan and how it can be group of students. So community medicine students is very close to the, you know, the value system of B.R. Ambedkar. We have a gallery out there, as sir announced here. So you should take a time to study those posters. Those posters are based on our constitution and how our constitution framed the steps which we have gone through while drafting our constitution. Who are those key members of our constituent assembly? And who are the key female members of the constituent assembly present in that time? There are total 15 female members. I hope most of you will not remember the name of those great ladies. So take a time to read those posters, and not for just a reading. Try to thought over it. Why these kind of things are written in our constitution? Why it is important? Why it is relevant to our profession? You are a medical student and going to join the medical profession, and it's very, very close to the work which Azim Premji Foundation do. The idea of Azim Premji Foundation comes from the medical background. Currently, we are initiating our healthcare work in the tribal area. So we daily encounter such kind of needs which require the constitutional enlightenment and the, you know, promotion of constitution values among the community. So that is a very key part of Dr. B.R. Ambedkar's thought. This is a very important value system which he wanted to promote in our country. That मैं एक समुदाय की प्रगति को उस डिग्री से मापता हूँ जो महिलाओं ने हासिल की है. सो द नेचर ऑफ द प्रोग्रेसनेस ऑफ एनी सोसाइटी कैन डीम्ड टू बी मेजर्ड बाय द प्रोग्रेस ऑफ द वुमेन. इफ द वुमेन इज एम्पावर्ड इन अ सोसाइटी देन दैट सोसाइटी इज ऑटोमेटिकली विल गेट द मोर सक्सेस, मोर प्रॉस्परस एंड मोर एनलाइटेड. सो दैट वैल्यू सिस्टम शुड बी, यू नो, cultivated in us, and that value system Dr. B.R. Ambedkar want to put in our Indian constitution. The present scenario which is happening in our country, sadly there is some kind of discrimination if happening. So he is totally against of that kind of religious based discrimination. That dharma manushya ke liye hai na ki manushya dharma ke liye. So this is the main one of the value system which need to promote in the present scenario, coming from the Dr. Ambedkar's thought. Samanta ek kalpana ho sakti hai, lekin phir bhi usme ek shasnik siddhant ke roop mein swikar karna hoga. So this is a very important point which B.R. Ambedkar want to put. You see, there are two ways to eradicate any type of deformity from the society. One, the societal agitation. Suppose you are living in the era of sati pratha. So when Britishers try to impose the law against sati pratha, does the every member of the society agree on it? Of course not. So there are two ways to eradicate the problem from the society. One, that society enlightened itself and started the agitation against that particular evilness within them.
जैसे फ्रांस में हुआ है ना, सोसाइटी ने ही एजिटेशन कर लिया और उन्होंने अपनी आप ही क्रांति कर ली, खुद को क्रांति में इंडल्ज किया. एंड सेकंड इज लेजिस्लेशन थ्रू रूल ऑफ लॉ. एंड दैट्स व्हाई दैट पॉइंट ही वांट टू यू नो मेक सेंस हियर, कि समानता की जो कल्पना है वो शासनिक सिद्धांत के स्वीकार करने के साथ और अधिक मजबूत होती है. कि इफ इन इंडिया सोसाइटी इज नॉट एनलाइटेंड ऑटोमेटिकली देन वी नीड टू डू सम लेजिस्लेशन वर्क. एंड दैट्स व्हाई the you know eradication of jo chuachhoot hai uske liye kanoon banaye gaye. And that's how the legislation works, ki hum koi bhi aisa siddhant swikar nahi karenge jo kisi bhi star par kisi bhi vyakti ke liye koi bhi prakar ka bhedbhav create kare. And that's why the Dr. B.R. Ambedkar is very relevant in the present time. So jo very first line hai इस पीपीटी में, इस स्लाइड में, दैट प्रत्येक उस मौजूदा सामाजिक राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था की निंदा करना जो अन्याय पैदा करती हो, एक आदमी एक मूल्य एक वोट पर आधारित व्यवस्था. मींस इन द आइडियल इंडियन डेमोक्रेसी इफ देयर इज अ वन मैन देन द वैल्यू ऑफ दैट वन मैन इज वन एंड इट इज इनवेटेबल टू अमंग द ऑल द मेंबर्स ऑफ द सोसाइटी. It is inevitable. ये ऐसा नहीं हो सकता कि मैं वोट दूंगा, that is the something different cost, और प्रधानमंत्री मोदी वोट देंगे so उसकी cost कुछ और है. So if there is a one man in the society, it has the single value and the same value is for every voter. And that's why, if you have some time for that, do subscribe the Discovery channel, you know, Discovery YouTube channel. Official channel of Discovery. You will found a very beautiful documentary over it, the celebration of Indian democracy. और उसमें उन्होंने एक केस स्टडी को डॉक्यूमेंट किया है, the case study of Arunachal Pradesh and Kashmir. कि वहां के एक सुदूर गांव में जहां की ज्योग्राफिकल सिचुएशन ऐसी नहीं है that can a road can be constructed. Road possibly नहीं है. Bridge cannot be constructed. So हेलीकॉप्टर से या किसी चॉपर से पोलिंग पार्टी जाती है और सिर्फ गांव में रहने वाले दो से चार लोगों का वोट कास्ट करवा कर आती है और उसमें कितना संसाधन लगता है. सो इफ यू टॉक अबाउट एनी कैपिटलिस्ट कंट्री लाइक अमेरिका, तो वो ये भी सोच सकते हैं कि 200-250 करोड़ लोगों के देश में छह लोगों के वोट की क्या ही वैल्यू है, छोड़ दो इनको. व्हाई शुड वी स्पेंड सो मच मनी ऑन द वोट ऑफ जस्ट दीस सिक्स पीपल. But that's the beauty of our Indian democracy. हम उन छह लोगों के लिए भी उतनी ही सुविधा, उतनी ही सहज सुविधा देते हैं जितनी हम किसी भी शहर में रहने वाले एक elite class या middle class या किसी भी आम आदमी को. उसके लिए भी वोट कास्ट करना उतना ही आसान होना चाहिए जितना वोट कास्ट करना श्रीनगर में रहने वाले किसी व्यक्ति के लिए. So that is the equality. जी जी हाँ, so that is a local example. Today we and Vikas Bhai were sitting with the district education officer of our Pauri Garhwal. तो हम लोग उनसे जब बात कर रहे थे, so उनसे बात करते समय हुआ कि इस अब इलेक्शन चल रहा है और कैसी कैसी ड्यूटीज है और ये वो, तो उन्होंने एक केस स्टडी इसी डिस्ट्रिक्ट की हमारे सामने रखी कि भूमिधार एक स्थान है, वहां पर एक गांव में छह लोग रहते हैं. 7 तारीख को 6 तारीख को एक टीम जाती है उनका वोट कास्ट करवाने के लिए, उनकी पोलिंग पार्टी जाती है उस गांव के लिए. तो भूमिधार ऐसी जगह नहीं जहां पर एक दिन में जाकर लौटा जा सके. तो जाहिर है आप एक दिन पहले जाओगे एंड देन यू विल स्टे ओवरनाइट, देन द नेक्स्ट डे यू विल डू द इलेक्शन वर्क एंड देन सेकेंड डे यू विल कम इन थर्ड डे यू सी. सो देयर टोटल 3 days just for single village and 5 to 6 members were present in us one polling party. Usually in one polling party 5 to 6 members were present. To wahan par hua kya ki jab wo wahan pahunche to although BLOs jo booth level officers hote hain wo voter ko batate hain ki fala tarikh par aapke liye polling booth yahan par hum lagayenge, aapki polling party aayegi and then please do cast your vote. Par
और चूंकि वो ग्रामीण क्षेत्र था, उनको सूचना मिल नहीं पाई या मिली तो वो भूल गए और वो इधर उधर हो गए। सो 6 तारीख को जब पोलिंग पार्टी गई थी तो वो सिर्फ 3 के ही वोट लेकर आ पाई। 3 दिन बाद 6 के बजाय वो 3 लोगों के ही वोट लेकर आ पाई। सो दैट पोलिंग पार्टी हैज स्टार्टेड देयर ट्रेवल टुडे, आज 10 तारीख को वो फिर से ट्रेवल कर रहे हैं भूमिधार के लिए, जस्ट उन 3 वोट्स को लाने के लिए। सो दैट इज द value system of our Indian democracy, and that's the value system of Dr. B.R. Ambedkar, which he indulged, he makes sure that that value system should be developed over the time of this country. So one man, one value, one vote. And yeh vishwas ki yeh adarsh raj samajwad hamare sansadi loktantra mein saakar ho sakta hai. You know, sometimes so many things are happening around us in media, in social media, so many bad news, good news coming to us, and sometimes we thought that how could this democracy can be possible in the country where logon ko ye tak batana padta hai ki yahan saaf jagah hai, yahan thooki hai na, khule mein shauch, ya aapne dekha hoga aaj se kuch saalon pehle tak posters campaigning chalti thi government ke dwara ki shauch ke baad haath zarur dhoye, और वो इंग्लिश में भी होता था, हिंदी में भी होता था। अब प्रॉब्लम इज कि फॉरेनर्स आते थे, वो फोटो खींच के ले जाते थे उस पोस्टर का, दैट इंडिया इज अ कंट्री जहां पर ये बताना पड़ता है दैट आफ्टर दैट एक्सक्रीटा वर्क यू शुड वॉश योर हैंड। सो दैट काइंड ऑफ थिंग व्हिच वाज प्रेजेंट इन आवर सिस्टम, तो हमको ये महसूस हो सकता है कभी कभी कि हाउ डेमोक्रेसी विल फंक्शन इन दिस कंट्री, बट दैट इज नॉट द थिंग व्हिच वी शुड इनवाइट इन आवर माइंड। Is it? It is possible. It is very possible. And every day, which is, you know, every coming day, our democracy become more vigilant, our voters become more aware, and our public become more, you know, questioning to their leaders. आज से मतलब मेरी अभी उतनी उम्र भी नहीं है कि मैंने बहुत अधिक लोकसभा के वोट दिए हों, पर हमारे साथ प्रदीप सर हैं, रावत सर हैं, आप लोग अपने प्रीवियस एक्सपीरियंसेस से आज के टाइम में जो विजिलेंसी आई है वोटर्स में उसको जरूर महसूस कर पाते होंगे। तो ये विश्वास रखना कि जो आइडियल सोशलिज्म है वो एक संसदीय लोकतंत्र में, एक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में हासिल किया जा सकता है, दैट इज द की ह्यूमन वैल्यू विच वी आर अम्बेडकर वॉन्ट टू कल्टिवेट इन आर सिटीजन्स। केवल संवैधानिक तरीकों से आदर्श की प्राप्ति की ओर ले जाने वाले कार्यों के कार्यक्रम, सामाजिक एकजुटता के कार्यक्रम को आगे बढ़ाने के लिए सामाजिक लोकतंत्र की स्थापना के लिए दृढ़ इच्छा शक्ति। सो ये वही बात है जिसकी मैं अभी चर्चा कर रहा था आप लोगों के साथ कि हाउ इट इज इम्पोर्टेंट टू क्रिएट सच एटमोस्फियर विच कैन कल्टिवेट द बिलीफ इन आर माइंड दैट यस वी कैन अचीव द आइडियल डेमोक्रेसी। वन thing which in which Dr. B.R. Ambedkar believes very strongly. बहुत छोटी सी घटना है। बिफोर द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज स्टार्टिंग देयर मीटिंग, टोटल 165 मीटिंग्स हुई थी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की इस संविधान को बनाने के लिए। तो B.R. Ambedkar के साथ जब चर्चा हो रही थी नेहरू जी की, सरदार पटेल जी की, बाकी कॉन्स्टिट्यूएंट मेंबर्स की, तो एक चीज जो बी आर अम्बेडकर ने कहा कि मैं कानून मंत्री जरूर बनूंगा, मैं जरूर लॉ मिनिस्टर बनूंगा, मैं जरूर इसकी अध्यक्षता स्वीकार करूंगा, बट किसी भी लॉ को बनने से पहले मैं ये जरूर चाहूंगा कि वो 8 डोमेन जरूर फॉलो हो हर रूल को बनाने से पहले। अब वो 8 चीजें आप सभी को जाननी चाहिए, दैट वन दैट वट एवर रूल वी आर गोइंग टू राइट in the constitution, is it politically correct? Number 1, कि जो भी कानून, जो भी नियम हम बनाने वाले हैं, क्या वो politically correct है? Number 2, क्या वो socially acceptable होगा? यानी ऐसा rule भी हो जो society द्वारा accept भी किया जाए, is it socially acceptable? Then technologically feasible, कुछ ऐसा हम ना लिखें जो भविष्य में किया ही ना जा सके, जिसकी फिजिबिलिटी ही ना हो, अचीवेबल ही ना हो। 4th, एडमिनिस्ट्रेटिवली डुएबल,
जो एडमिनिस्ट्रेटिव्स होंगे हमारे, जो हमारे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे, जो हमारी कार्यपालिका होगी, उसके लिए डुएबल हो, ऐसा ना हो जो अचीव किया ना जा सके या ग्राउंड में उसको इंप्लीमेंट ना किया जा सके. देन जुडिशियली टेनेबल, न्यायपालिका के संगत, न्यायपालिका के समकक्ष वो सार्थक. जुडिशियली टेनेबल, एनवायरमेंटली सस्टेनेबल एंड फाइनेंशियली अफोर्डेबल. सो दीज आर टोटल 8 डोमेन्स ऑन विच बी आर अंबेडकर वांट टू ड्राफ्ट दी आर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. सो ह्यूमन वैल्यूज जिसकी बात डॉक्टर बी आर अंबेडकर करते हैं, वो समता है, बंधुता है, समाजवाद है, इक्विटी है, इक्वालिटी भी है, लेकिन उन सब में डिग्निटी है, ह्यूमन डिग्निटी की वो बात करते हैं. गांधी जी भी इस पर यकीन रखते हैं. गांधी जी का एक बहुत फेमस स्टेटमेंट है जो उन्होंने अपने पत्रों में लिखा है, जो वो उनके पत्र प्रकाशित होते थे, कि मानव सभ्यता का सबसे घृणित और गिरने वाला दिन, यानी जब से वो दिन जब से मानव सभ्यता अपने गिरावट की ओर गई होगी, वो दिन तब होगा जब किसी मानव ने ये सोचा होगा कि मेरा मलमूत्र कोई और मानव उठा लेगा. दैट वॉज द डे वेन ह्यूमन सिविलाइजेशन स्टार्टिंग टू डाउनफॉल. सो दैट ह्यूमन डिग्निटी इज इंपॉर्टेंट अकॉर्डिंग टू द बी आर अम्बेडकर एंड एज वेल एज गांधी. सो जिन ह्यूमन वैल्यूज की डॉक्टर बी आर अम्बेडकर बात करते हैं, वो समता है, बंधुता है, समाजवाद है, एकता है, एकजुटता है, पंथ निरपेक्ष है, साम्राज्यवाद समाजवाद है, और मानव वैल्यू, ह्यूमन डिग्निटी, वैल्यू ऑफ ह्यूमन लाइफ. इसको चुप कर. एंड दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट कोट जो उन्होंने जिस दिन 26 नवंबर 1949 जिस दिन ड्राफ्टिंग कमेटी ने कॉन्स्टिट्यूशन एक्सेप्ट किया. आपको पता ही होगा हम 26 जनवरी 1950 को इसलिए मनाते हैं क्योंकि 26 जनवरी एक ऐसा दिन था जब लाहौर में रावी नदी के तट पर नेहरू जी ने पूर्ण स्वराज का संकल्प लिया था. दैट्स व्हाई वी इंप्लीमेंटेड आवर कॉन्स्टिट्यूशन ऑन 26 जनवरी 1950 पर उसकी जो फाइनल ड्राफ्ट रेडी हो गया था वो 26 नवंबर को ही हो गया था, और इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन डे हम 26 नवंबर को मनाते हैं ना कि 26 जनवरी को. सो ये जो बात डॉक्टर बी आर अम्बेडकर यहां कहते हैं कि कोई भी देश का संविधान कितना ही अच्छा लिखा हुआ क्यों ना हो, अगर उसको लागू करने वाले अच्छे नहीं है तो वो करप्ट ही हो जाएगा, और ठीक वाइस वर्सा कि कोई कॉन्स्टिट्यूशन कितना भी बुरा क्यों ना हो, अगर उसको लागू करने वाले न्याय संगत हैं, अगर उसको लागू करने वाले मानव वैल्यू को, मानवीय मूल्यों को समझते हैं, तो भी वो अच्छा ही होगा. सो बाय दिस कोट, बाय दिस नोट, आई एम गोइंग टू कंक्लूड माय वर्ड्स. थैंक यू फॉर लिसनिंग मी एंड थैंक यू फॉर द डिपार्टमेंट टू गिविंग मी टाइम फॉर दिस. थैंक यू, थैंक यू सो मच. अपॉर्चुनिटी फिर से हम लोगों को मिली कि हम किसी 2-3 लोग जो हमारी लिस्ट में थे, उसमें एमएस धोनी साहब भी थे और धीरेन्द्र शास्त्री महाराज जी थे और जुबिन नौटियाल जी थे. सबसे इजी गोइंग जो हमें सामने से टाइम मिल गया वो जो टाइम था वो जुबिन नौटियाल साहब का था, और वो उन्होंने कंफर्मेशन हम लोगों को 2 दिन पहले उसका दे दिया था. हम लोग लगातार ही उसके लिए लगे हुए थे, और मैं धन्यवाद भी करना चाहूँगा रावत सर का जो लगातार हम लोग को सपोर्ट करते हैं. और मैं आप सबको इन्विटेशन देने के लिए मेडिकल के, पैरामेडिकल के, यहाँ के टीचर्स, यहाँ के नॉन टीचिंग स्टाफ, मैं आप सबको इस कार्यक्रम के लिए आमंत्रित करता हूँ. इसका वेन्यू रहेगा रामलीला ग्राउंड श्रीनगर गढ़वाल, और साथ ही आप यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट है, टीचर, नॉन टीचिंग स्टाफ है, कोई गाड़ी वगैरह की व्यवस्था होगी तो वो भी हम लोगों ने करी है चौराहा श्रीनगर के लिए, लेकिन इलेक्शन के कारण गाड़ियों की कमी है, और जितनी गाड़ी हमसे हो पाएंगी हम वो प्रोवाइड आप लोगों को करवाएंगे. हॉस्टल्स के स्टूडेंट हैं और इसमें ज़्यादा समय नहीं लगेगा, इसलिए हॉस्टल की आउटिंग की टाइमिंग बढ़ाने की भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये चुनाव की जो आचार संहिता है वो 7 बजे के अंदर अंदर ही कार्यक्रम खत्म होना है, तो वो कार्यक्रम 7 बजे से पहले पहले खत्म हो जाएगा. हमारे बीच में दीपा बुनियाल जी भी हैं, इन्होंने भी काफी मदद इस कार्यक्रम के लिए करी है. और कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रगल, तो क्या आप कभी उस फूल को देखकर या ग्रोइंग किट को देखकर कहेंगे कि अपने जीवन के लिए संघर्ष कर रहा है, क्योंकि ये तो बहुत खूबसूरत है, उसमें संघर्ष दिखता ही नहीं. लेकिन डार्विन तो ये कह के नहीं गए, डार्विन कह के गए हैं कि जीवन के लिए संघर्ष करना ही है और विकास के लिए भी संघर्ष होता ही है. ये अपने आप होता है संघर्ष, ये लक्ष्य जीवन का हमें बना बनाया ही मिला है, प्रकृति ने हमें दिया है. कभी कभी समाज में जब हम ग्रो करते हैं तो देखते हैं कि हमें सामाजिक कई मोड़ों पर, कई स्टेप्स पर, कई सीढ़ियों पर बड़े संघर्षों से गुजरना पड़ता है.
अब हम संघर्ष क्या करें और क्यों करें, संघर्ष की हमारे लिए परिभाषा क्या है कि हम लड़ते रहें हमारा तो चरित्र ही खराब हो जाएगा, हम झगड़ालू हो जाएंगे, संघर्ष हम करें ही क्यों? जब किसी व्यक्ति के जीवन की का ये ऑब्जर्वेशन होता है कि ये समाज की समस्या मेरी भी समस्या हो गई और यदि ये समस्या समाज से नहीं हटी तो मुझे चैन नहीं पड़ेगा, ऐसा व्यक्ति रिवोल्यूशन लाता है। और ऐसे ही एक व्यक्ति थे बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर, जिन्होंने ये देखा कि समानता के लिए आज रिक्वेस्ट करनी पड़ रही है। 18वीं सदी के बहुत बड़े फिलोसफर थे इमैनुअल कांट, जब हम फिलोसफी पढ़ते हैं तो उसमें जो सबसे बड़े स्केल सबसे आगे अग्रिम पंक्ति में कोई फिलोसफर खड़े हैं तो वह इमैनुअल कांट है। उन्होंने नीति शास्त्र लिखा जिसे हम इथिक्स कहते हैं। आज हम इथिक्स अपने सिलेबस में पढ़ रहे हैं, इसकी नौबत क्यों आ गई? प्रेम सारावली अभी हाल ही में एक बुक मेरी पब्लिश हुई, उससे एक दोहा मैं उद्धृत करता हूं कि नैतिकता सोए जहां होता दूषित खून, लड़े भ्रष्टता से वहां नए नए कानून। कानून बनाने की नौबत क्यों आई? व्हाट कैन वी डू फॉर अचीविंग द इक्वानिमिटी विदाउट बर्डनिंग लॉ? क्या जरूरत है कि हम लॉ के पीछे भागे तब जाकर के हमारी चीजें ठीक हो? क्या इसका कोई उपाय हाल फिलहाल व्यावहारिक रूप से हमारे जीवन में है? या तो फिर हम नीति शास्त्र पढ़ें आगे जाकर के। नीति शास्त्र अभी ये मान लीजिए कि अभी ऑब्जर्वेशनल टाइम में ही चल रहे हैं, अभी तो नीति शास्त्र बनने में ही 50 साल लग जाएंगे अच्छी तरीके से। ये होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, सब्जेक्टिव है, बहुत सब्जेक्टिव है। ऑब्जेक्टिवली हम नहीं कह सकते कि यही होना चाहिए, यही सही है इस कंडीशन में। इसका केवल एक ही उपाय है जो मेरी दृष्टि में है, जिसको मैंने अपने एक प्रसंग पिछला प्रसंग आया था मेरा यूट्यूब चैनल पर, उसमें मैंने ये बताया था कि जब तक हम विद्यार्थी जीवन से ही अर्ली एज से ही व्यावहारिक नैतिक शिक्षा नहीं देंगे, प्रैक्टिकल कंडीशंस ऑफ मोरालिटी नहीं क्रिएट करेंगे कि भाई इन कंडीशंस में आप करके दिखाओ कि कैसे आप ह्यूमन वैल्यूज को प्रोटेक्ट करते हैं, जब तक इसकी प्रैक्टिस नहीं होगी तब तक ये मान लीजिए कि ये सब बातें हैं बकवास हैं, इन बातों का कोई अर्थ नहीं है और ये किताबों में रह जाएंगे। यदि इनको हमें अपने व्यवहार में लाना है तो हमको व्यावहारिक नैतिक शिक्षा की तरफ देखना ही चाहिए, हमको ये देखना ही चाहिए कि हम कहाँ अनैतिक हो रहे हैं। यही छोटी छोटी चीजें जब हम समाज में देखते हैं परिवार से निकलती हैं। आज की डेट में भी मैं देखता हूँ कि बहुत अच्छे लोग जो बहुत आगे बढ़े वो इसीलिए इतनी अच्छी विचारधारा के साथ आगे बढ़ पाए क्योंकि उनके परिवार ने उनको वो शिक्षा दी, उनके महान शिक्षकों ने उन्हें भटकने से बचाया, अपशब्दों का प्रयोग नहीं करना है, नशेबाजी नहीं करनी है। अरे जब हम ही अग्रिम पंक्ति में खड़े हैं समाज की तो ये हमारा उत्तरदायित्व नहीं, तो और किसका उत्तरदायित्व? विद्यार्थी तो बचपन में है अभी, वो तो सीखेगा नहीं इन चीजों को। तो विद्यार्थियों के बीच में मैं बोल रहा हूँ तो इसीलिए सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि विद्यार्थी इस बात को समझें कि महापुरुषों का जीवन से सबसे ज्यादा प्रेरणा और सबसे ज्यादा प्रैक्टिकल इम्पोर्टेंस कोई हासिल कर सकता है तो वो विद्यार्थी है, क्योंकि वो बहुत अर्ली स्टेज में है। क्या पता उसको कौन सी चीज से, किस व्यक्ति के जीवन से, किस स्ट्रगल से क्या प्रेरणा मिले और आगे जाकर के वो जो है ह्यूमैनिटी के लिए बहुत बड़ी एसेट साबित हो जाए। तो इसीलिए अच्छा दूसरी चीज ये है कि जब तक हम अपने जीवन में कुछ चीजों को, जैसे संविधान है, संविधान का मतलब क्या है, संविधान की दुहाई तो बहुत नेता लोग देते हुए मिल जाते हैं और भी कई मंचों पर हम देखते हैं कि संविधान की बात होती, संविधान में है क्या, संविधान से किसी को क्या लेना देना है? किसान बैठा हुआ अपने खेत की भेड़ पर, उसको इस बात की चिंता है कि उसकी फसल कैसी होगी, संविधान के बारे में उसे कौन बताएगा? संविधान में है क्या? संविधान में केवल अधिकार नहीं है, पंथी प्रेमी छोड़कर सबका यही प्रकार, चुने नहीं सेवा सदा पर खोजे अधिकार। जब हम अपनी सेवा अपने कर्तव्यों को छोड़कर अपने अधिकारों की तरफ जाते हैं हम वही बहुत भारी मिस्टेक करते हैं और ये पीढ़ी दर पीढ़ी चलती है। तो अधिकार तो संविधान बताता है, लेकिन अधिकार से पहले एक चीज और बताता है जिसको हाईलाइटेड नहीं करते लोग, वो है कर्तव्य, हमारा देश के प्रति क्या कर्तव्य है। क्योंकि संविधान देश चलाने के लिए है, परिवार अपने आप चलते हैं। अगर हम ये समझें कि हम ही देश हैं और हम अगर न सुधरे तो क्या होगा, हमारी पहचान से हमारे देश की पहचान। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको जिन देशों के बारे में सम्मान ही इस वजह से है कि वहां ऐसे बड़े नेता, ऐसे बड़े विचारक, समाज सुधारक पैदा हुए और वो उस माटी को धन्य कर जाते हैं। तो इस छोटी सी स्पीच के माध्यम से मेरी आपसे यही प्रार्थना है, खासतौर से विद्यार्थियों से ये निवेदन है कि अपने सब्जेक्ट में स्पेशलाइजेशन तो करना ही है क्योंकि बिना उसके आपका कोई वजूद नहीं, ये बात तो ठीक है। लेकिन जैसे ही आप अपने जीवन का अपना पेट पालने निकलेंगे, अपनी समृद्धि खोजेंगे, तो आपको इन बिटवीन कहीं स्ट्रगल मिलेगा, हर मोड़ में मिलेगा, ऑफिस में मिलेगा, बाजार में मिलेगा, जगह जगह आपको स्ट्रगल मिलेगा। आप संविधान की दुहाई तो तब नहीं देंगे,
तब आप उसको कैसे नलीफाई करेंगे, उसको कैसे निगेट करेंगे अपने अंदर, उसका निषेध कैसे करेंगे? आप सिर्फ अपने व्यवहार से निषेध कर सकते हैं, और वो व्यवहार आपको व्यावहारिक नैतिक शिक्षा पर अमल करके मिलेगा। तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ सर का, जो उन्होंने मुझे 5-7 मिनट का समय दिया। कह सकते हैं ही इज द चीफ, कहते हैं ही इज द चीफ आर्किटेक्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन, ग्रेट थिंकर, सोशल रिफॉर्मर, एडवोकेट, फिलोसोफर, सो मेनी थिंग्स। ही वाज अ ब्राइट स्टूडेंट, ही नेवर ले डाउन एनीथिंग। उन्होंने अपने जीवन में कभी किसी से, बचपन से ही, कोई ऐसी चीज को आने नहीं दिया रास्ते में जो उन्हें शिक्षित होने से रोकता था। ही ओवरकम मेनी हार्डशिप टू अचीव एकेडमिक सक्सेस एंड डिग्रीज। उन्होंने उस जमाने में लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स, यूनिवर्सिटी ऑफ कोलंबिया, बॉम्बे यूनिवर्सिटी जो रेपुटेड यूनिवर्सिटी थी, यहाँ से उन्होंने शिक्षा ग्रहण की। आप उनको देखेंगे, सर ने बताया उन्होंने 9 भाषाओं के जानकार थे, 32 डिग्रियाँ थी, 64 उनको बीसीओ के मास्टर थे। वो डिफेंस सेक्रेटरी रहे स्टेट ऑफ बड़ौदा के, फर्स्ट लॉ मिनिस्टर रहे, चेयरमैन रहे वो कॉन्स्टिट्यूएंट ड्राफ्टिंग कमेटी की। तो जब मैं उनको पढ़ रहा था तो मुझे लगा कि ऐसा भी आदमी कोई हो सकता था उस समय में। ये मतलब मैं इमेजिन भी नहीं कर पा रहा था। मैं अपने आप को अगर टाइम फ्रेम में पीछे ले जाता, जो कंडीशन थी और जिस बैकग्राउंड से वो थे, शायद मैं प्राइमरी स्कूल भी पास नहीं हो पाता। और उस समय उन्होंने सोशली मार्जिनलाइज होने के बावजूद भी इतनी ऊंची शिक्षा ग्रहण की और उनको ये सारे पोस्ट मिले। कोई ऐसे पोस्ट नहीं देता है सोसाइटी में, किसी भी सोसाइटी की बात करें, किसी भी समाज की बात करें, मतलब कॉन्स्टिट्यूशन, किसी देश का कॉन्स्टिट्यूशन उस देश का निर्माण करता है और उसके वो चेयरमैन रहे, ये छोटी बात नहीं है। तभी हम उनको आधुनिक भारत का निर्माता कहते हैं। आप, मैं कई बार, मैंने कई लोगों को पढ़ा जो उनके समसामयिक रहे, जो काफी लर्नड मैन रहे। मैंने देखा सब लोग कहीं ना कहीं सम्रांत फैमिली से, वेल टू डू फैमिली से थे, लेकिन ये अपने आप में अकेले एग्जाम्पल थे। तो मैं ये ऐसा, मतलब मैं अपने स्टूडेंट छात्रों से ये कहना चाहता हूँ, ये कैसे संभव हुआ, ये उन्होंने कैसे संभव किया। तो मुझे जो लगा कि उन्होंने एजुकेशन को की टूल बनाया, ही यूज्ड एजुकेशन एज ए की टूल टू राइज अबव द ऑर्डिनरी लेवल एंड मेड ए ग्रेट लीडर। दुनिया को मैंने देखा है, कई इसी भारतवर्ष में नहीं, कई और भी देशों की, जब मैं इतिहास को पढ़ता हूँ तो मैं देखता हूँ दुनिया को कई लोगों ने चेंज करने का कोशिश किया। कुछ लोगों ने बाहुबल, कुछ लोगों ने तलवार के दम पे भी दुनिया को चेंज किया, और आज हम उनकी हालत देख रहे हैं कि वो कहाँ है। बाबा साहब भी, जो बाबा भीमराव अम्बेडकर थे, इन्होंने शिक्षा के दम पे, तो जो चीज हमें सीखनी है उनसे कि आप अभी आज आप सोच सकते हैं, जिस समय शिक्षा उसमें जरूरी थी, आज बच्चा पैदा होता है, पेरेंट्स सोचते हैं भैया इनकी, इनको कैसे एजुकेशन देंगे। आज शिक्षा प्राइमरी चीज हो गई है, तब नहीं भी पढ़ते तो कोई बात नहीं थी। जब देश आजाद हुआ था तो मात्र 11% लोग साक्षर थे, शिक्षित नहीं थे, साक्षर थे। तो ये तो मुझे, मैं इमेजिन भी नहीं कर पा रहा हूं कि उस इलाके में ऐसा कोई बंदा था। ही विजन ए मॉडर्न डेमोक्रेटिक इंडिया दैट इज फ्री फ्रॉम any oppression, any discrimination. Equally, he always talk about equality, women empowerment. Equality की बात, मुझे लगता है वो भी राम राज्य की बात कर रहे थे। तो अगर हम उनके देखें, if he look about his life and work, that has a profound impact on modern India. I mean, even now contribute to continue the shape our country politically, socially, economically. आज भी हमारे देश को देख के हम लोग खुद फील करते हैं कि हमारा देश कितना अच्छा है। इवन जो विदेशी वो भी कहते हैं, यार इतने लोग एक साथ कैसे अनेकता में, एकता में साथ रहते हैं, मिलजुल के रहते हैं और ग्रो कर रहे हैं डे बाई डे। सब लोग चाह रहे हैं, कुछ लोग चाह रहे हैं इसको रोक दें, कुछ लोग चाह रहे हैं इसको ओवर पावर कर लें। तो कहीं ना कहीं भीमराव जो अम्बेडकर, बाबा साहब भीमराव अम्बेडकर का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है और हमें उनसे यही सीखना है। हम इसमें करवाहट नहीं खोलना चाहते। मैं चाहता हूँ ऐसा नहीं कि
हम लटक ना जाएं किसी नाम के पीछे। हम क्या है ना, एक जंजीर बना लेते हैं। कई बार आप देखोगे कुछ सैभ राम भक्त हो जाते हैं, कृष्ण भक्त हो जाते हैं। हमें इंस्पिरेशन लेना है माय डियर स्टूडेंट्स से कि उन्होंने कैसे अपने आप को अपग्रेड किया, कैसे अपनी पोजिशन आई, कैसे दुनिया को दिशा दिखाई। ऐसा नहीं कि बस है ना उनके नाम का और उस टाइप का यूज करें। तो इन्हीं बातों को कहते हुए अपनी बात को और एक कम्युनिटी मेडिसिन का एक पार्ट है, एक आर्मी की कम्युनिटी मेडिसिन का। मैं अपनी बात को शुरू करने से पहले चार पंक्तियां बोलूंगा। कोई चलता पद चिन्हों पर, कोई चलता पद चिन्हों पर, कोई पद चिन्ह बनाता है, वही सूरमा वीर पुरुष दुनिया में पूजा जाता है। मैं इतिहास का स्टूडेंट रहा हूँ और अच्छे से रहा हूँ, तो इतिहास के बगैर तो बात शुरू नहीं करूंगा। इतिहास का मतलब होता है इति और हास। इति का मतलब होता है ऐसा ही, हास का मतलब हुआ या ऐसा ही था। तो ये जो हम आज जो है जिस विषय पर बात कर रहे हैं, जिस विषय पर ये गोष्ठी है, बड़े लोकतंत्र का सबसे बड़ा महापर्व भी है और बाबा भीमराव अम्बेडकर जी का जन्मोत्सव भी मनाया जा रहा है, उसी उपलक्ष्य में आज एक जो गोष्ठी का आयोजन किया है आदरणीय अंथाल जी, जिसके सूत्रधार हैं अजीम हसन प्रेम जी फाउंडेशन, और जो हमारे मुख्य वक्ता हैं, आपके माध्यम से जो ये कार्यक्रम हो रहा है इसमें आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत धन्यवाद। आदरणीय प्राचार्य साहब, एमएस साहब, प्रख्यात फिजिशियन डॉक्टर गुरु, जो आज से हजार से 3000 साल पुराने हैं या 3000 से 5000 साल पुराने हैं, उनमें सभा और समिति दो शब्द आए हैं। सभा और समिति, सभा और समिति क्या होती थी? वो ठीक वैसे ही होती थी जैसे हाउस ऑफ लॉर्ड और हाउस ऑफ कॉमन्स होता है। हम इसको अपने शब्दों में अगर इसका भारतीय रूपांतरण करें तो इसका मतलब लोकसभा राज्यसभा होता है। अपर जो है मनुस्मृति के आधार पे, महाभारत रामायण के आधार पे चलती थी, गीता भगवत गीता के आधार पे चलती थी, मीमांसा के आधार पे चलती थी। तो उस समय तक तो कोई विरोधाभास नहीं था, सबके अपने अपने कार्य थे। उस समय की जो व्यवस्था थी, उसके बाद क्या हुआ कि धीरे धीरे 712 के बाद यहाँ पे इस्लामिक अटैक शुरू हुए। जब इस्लामिक अटैक शुरू हुए तो उसके बाद जो है लगातार सिंध से जो आक्रमण हुए, उसके बाद जो है हमारे देश में जो है बाहरी आक्रमणता आए और यही बस गए। उसके बाद से ये विरोधाभास शुरू हुआ कि अब ये देश चलेगा कैसे, ये मनुस्मृति से चलेगा, रामायण महाभारत से चलेगा, या फिर वो हमलावरों के आधार पे चलेगा। तो काफी लंबे समय तक जो है ये द्वंद चलता रहा। इसके बाद क्या हुआ, इसमें यूरोपियंस कूद गए। 16वीं शताब्दी के बाद जो है इसमें यूरोपियंस कूद गए, उसमें डच थे, फ्रेंच थे और इंग्लिशमैन थे, अंग्रेज थे। अब जब वो भी आ गए तो अब तीन लोग हो गए। इस बीच यहां भी कई सारे वो हो गए, उपधर्म निकल गए। अब ये विरोधाभास हो गया कि कैसे चलाया जाए, देश को कैसे चलाया जाए। तो ये विरोधाभास लंबे समय तक चलता रहा। लेकिन इसी बीच जो लोग हम जो भारतीय में से जो पढ़े लिखे लोग थे, उन्होंने रिफॉर्म्स शुरू करे। आपने ज्योतिबा फुले का नाम सुना होगा, राजाराम मोहन राय, ईश्वरचंद विद्यासागर, स्वामी दयानंद सरस्वती। तो सोशल रिफॉर्म्स हमारे अंदर से भी शुरू हुए और बुराइयों का हमने भी प्रतिकार करना शुरू करा, क्योंकि यूरोपियंस आए, वो अपनी अलग सभ्यता संस्कृति लेकर आए, कुछ उन्होंने बताया, कुछ हमने बताया। तो फिर अब जब ये चलता रहा, रिफॉर्म्स खुद से शुरू हुए, अंग्रेजों ने भी काफी जो है सती प्रथा को बंद कराया, विधवा पुनर्विवाह को शुरू कराया, कई सारी चीजें शुरू हुई। इस बीच जब भारत आजाद होने लगा तो कैबिनेट मिशन भारत आया, उसमें सर पैट्रिक लॉरेंस जो है इसके अध्यक्ष थे और एवी अलेक्जेंडर अरिस्टोफर क्रिप्स जो है इसके सदस्य थे। तो उन्होंने जो है कहा कि भाई हम आपको आजाद तो कर देंगे, लेकिन आप ये बताइए कि आप चलाएंगे कैसे देश को।
मुस्लिम ये कह रहे हैं कि हमें अलग पाकिस्तान दो, हम तो अलग चलेंगे, हम तो इसके अनुसार चलेंगे। हिंदू कुछ और बोल रहे हैं, सिख कुछ और बोल रहे हैं, और जो यहाँ एंग्लो इंडियन है वो कुछ और बोल रहे हैं। तो उसमें फिर ये तय हुआ कि जितनी भी हमारी जो विधान परिषद थी उस समय राज्य की जो सरकारें थी उनको मिला करके और जो केंद्र के जो लोग थे उनको मिला करके जो है एक संविधान सभा बनाई जाए, और उस संविधान सभा को ये दायित्व तो दिया जाए कि आप लोग अब जो नया जो आज़ाद भारत हो रहा है इसके लिए आप जो है कुछ ऐसी समिति व्यवस्था करिए जिसमें सभी लोगों का हित निहित हो। उसके लिए फिर जो है अप्रैल 1945 में जो है कैबिनेट मिशन ने जो है ये अपना जो है प्रपोजल दिया, और फिर उसी के तहत 1946 में फिर उसके बाद जो है एक कमेटी बनी, संविधान सभा बनी, उसके अध्यक्ष जो है राजेंद्र प्रसाद थे। और ये जो संविधान सभा बनी इसमें 35 समितियां थी और इसमें 165 इसकी बैठकें हुई। बनाना इतना आसान नहीं था। प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर थे, जिनके निर्देशन में ये सारा का सारा कार्य हो रहा था। और जब डॉक्टर अम्बेडकर इसके जो अध्यक्ष बने, उन्होंने संविधान को ऐसे ही नहीं बना दिया, उन्होंने जर्मनी से आपातकालीन उपबंध लिए, नीति निदेशक तत्व जो है आयरलैंड से लिए, संविधान संशोधन जो है दक्षिण अफ्रीका से लिया, और जो हमारा जो डेमोक्रेसी का जो सिस्टम है, लोकतांत्रिक व्यवस्था जो है वो ब्रिटेन से ली, रूल ऑफ लॉ ब्रिटेन से लिया, अमेरिका से मूल अधिकार लिए, मूल कर्तव्य रूस से लिए। से जो है ये चीजें दी गई, उसके बाद हमारा जो है संविधान तैयार हुआ। अब ज्यादा लंबा नहीं जाऊंगा, लेकिन इतना जरूर बता दूंगा जब ये संविधान, नवंबर सर ने जो बताया बिल्कुल सही बताया, 26 नवंबर को ये संविधान बना था, लेकिन तब हमारे पूर्ण उपबंध लागू नहीं थे, इसलिए 26 जनवरी 1950 को ही माना गया कि हमने संविधान को लागू किया, क्योंकि तब तक हमने उसको पूरा तरीके से बना दिया था। तो इसमें जो है स्वतंत्रता, समानता, न्याय, बंधुत्व, सिर्फ यही चीज हम लोग ज्यादा हाईलाइट करते हैं। ये लोग ये पैरामीटर हैं लोकतांत्रिक व्यवस्था के, लेकिन इसी के साथ साथ जो है हमें जो विधायिका दी है, हमें न्यायपालिका दी है, हमारी कार्यपालिका दी है, इन तीनों का जो डिवीजन किया है, इलेक्शन जो अभी इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन कमीशन बना है, हाई कोर्ट बने हैं, सुप्रीम कोर्ट बने हैं, तमाम जो चीजें हम लोग आज देखते हैं वो सब के सब चीजें संविधान ही हमें देता है, और तमाम हमारे जो राइट्स हैं उनको जो इक्वल करता है, उनमें इक्वलिटी लाता है, वो सब संविधानिक व्यवस्थाएं हैं। आज भले ही सैद्धांतिक रूप से जो है हमने ये सब चीजें हासिल कर ली हैं, विश्व का सबसे शानदार और सबसे अच्छा लोकतंत्र हमें, सबसे बड़ा लोकतंत्र हम हैं, हमारा इलेक्शन कमीशन दुनिया में नंबर वन पर है, हम सब कुछ अच्छा कर रहे हैं, लिखा हुआ बहुत कुछ है, बहुत अच्छा लिखा हुआ है, लेकिन जो लास्ट में अभी जो मैं पढ़ रहा था, जो देख रहा था कि कोई भी संविधान इतना ही बेहतरीन संविधान क्यों ना लिख दिया गया, यदि उसमें इम्प्लीमेंट नहीं होगा या उसको चलाने वाले अच्छे नहीं होंगे तो बुरा ही कहलाएगा। इन्हीं शब्दों के साथ मैं एक बार फिर अजीम हसन प्रेमजी फाउंडेशन का हृदय से आभार व्यक्त करता हूँ, आप लोगों ने हमें बोलने का मौका दिया और आदरणीय प्राचार्य साहब का आदेश था। उनमें से एक प्रसिद्ध नाम भीमराव रामजी अम्बेडकर का है। अम्बेडकर जयंती का राष्ट्रवादी और पवित्र अवसर इस महान व्यक्तित्व की स्मृति और समाज जन का स्मरण कराता है। सबसे उल्लेखनीय बात यह है कि इस व्यक्ति की आभा ऐसी है कि अम्बेडकर जयंती का उत्सव भारत की सीमाओं से परे भी मनाया जाता है। भीमराव अम्बेडकर कौन थे? भीमराव अम्बेडकर बहुमुखी प्रतिभा और पेशे के व्यक्ति थे। वह एक राजनीतिज्ञ, न्यायविद, अर्थशास्त्री और समाज सुधारक थे। इनके अलावा अम्बेडकर दलित बौद्ध आंदोलन के पीछे प्रेरक शक्ति थे। इसके अलावा इस व्यक्ति के उस समय भारतीय समाज में व्याप्त विभिन्न अन्यायों से लड़ने का जुनून था। अन्याय के खिलाफ इस लड़ाई के कई हिस्से के रूप में अम्बेडकर ने दलित के समर्थन में एक अभियान का नेतृत्व किया। वह स्वतंत्रता के आप सबके समक्ष अपने कुछ विचार प्रस्तुत करना चाहूंगी। डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर जी ने कहा था, अगर मुझे लगा कि संविधान का दुरुपयोग हो रहा है
तो मैं उसे स्वयं जला दूंगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को आधुनिक भारत के निर्माता के रूप में याद किया जाता है। वह ऐसे भारत का निर्माण करना चाहते थे जिसमें शिक्षा, न्याय, स्वतंत्रता, समता जैसे जीवन मूल्य अधिकार समान रूप से सभी को मिले। उन्होंने अपने शिक्षा दर्शन में सबके लिए शिक्षा की वकालत करते हुए कहा कि शिक्षा के द्वारा ही मानवीय मूल्यों की परिकल्पना संभव है। इसके लिए उन्होंने देश के राजनैतिक ढांचे के पुनर्गठन पर जोर किया। विद्यालय को समाज का लघु रूप मानते हुए डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर जी ने सामूहिक शिक्षा पद्धति का आग्रह किया, जिसे सामाजिक से प्रचलित अनेक कुप्रथाएं